है आसमान से आने वाली मौत जो हवा में उड़ती चिड़िया की गर्दन उड़ा देती है। दरअसल ये है पैराग्रीन फाल्कन, दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला शिकारी जो शिकार करने के लिए बस टॉप गियर डालता है और चल पड़ता है, जिसमें पहले ये आसमान की ऊंचाइयों में जाता है और फिर वहाँ से शिकार की तरफ डाइव लगाता है। और डाइविंग के दौरान इसकी स्पीड होती है 390 किलोमीटर प्रति घंटा और इसी स्पीड से ये शिकार पर हमला करके उसे अपना लंच बना लेता है। और रॉकेट की तरह हमला करने की यह टेक्निक इतनी खतरनाक है कि आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि जब इसका हमला होता है तो शिकार कहता है, मैं कौन था यू, मैं क्या था यू।